औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बनफ़शा एक छोटा नाजुक और सदाबहार पौधा है जिसके पत्ते गहरे सब्ज रंग और दिल की शक्ल के होते हैं। इसकी शाखें पतली, नाजुक और टेढ़ी होती हैं। इसके फूल को गुले बनफ़शा कहा जाता है। बनफ़शा का पौधा इब्तदाई तौर पर एशिया और यूरोप के कुछ हिस्सों से ताल्लुक़ रखता है। कश्मीर, नेपाल और मग़रबी हिमालय में 5000 फुट से ज़ायद बुलंदी पर बकसरत पैदा होता है, लेकिन अब इसे दुनिया भर में काश्त किया जाता है। इसको वसी पैमाने पर फ्रांस और निस्बतन कम पैमाने पर इटली और चीन में खुशबू साजी के लिए उगाया जाता है। इसका पौधा अमूमन गर्मियों में पैदा होता है और मौसम बरसात में इस पौधे को पहचानना मुश्किल हो जाता है। सर्दियों में पत्ते कम हो जाते हैं, फल गिर जाता है, जबकि माह अप्रैल में इसको फूल दोबारा से लगने शुरू हो जाते हैं। फूलों को अगर चबाया जाए तो कुछ खुशबूदार लाभ निकलता है। बनफ़शा की 200 से ज़ायद इकसाम हैं। बड़ी इकसाम जिन्हें खुशबू के लिए काश्त किया जाता है, इनमें पार्मा और विक्टोरिया सरफहरिस्त हैं। बनफ़शा के फूल को मशहूर दवा के तौर पर शोहरत हासिल है। आमतौर पर लोग इसके फायदे को जानते हैं। बनफ़शा के पत्ते भी नज़ले की दवा के तौर पर गुले बनफ़शा ही की तरह जोश देकर इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन फूल अपनी तासीर में पत्तों से कहीं ज़्यादा मुअस्सर होते हैं। गुले बनफ़शा ज़्यादातर पहाड़ों पर पैदा होता है। कश्मीर का गुले बनफ़शा ज़्यादा बेहतर समझा जाता है। जहाँ बनफ़शा होता है उसके साथ ही उसका हम शक्ल मुश्क बाला के पौधे भी होते हैं, इसलिए इन दोनों में फ़र्क कर लेना चाहिए। रवायती तौर पर हर्बल इलाज में बनफ़शा के फूल और पत्ते दोनों ही अपने इस्तेमाल की एक तवील और कदीम तारीख रखते हैं, लेकिन इससे तेल भी निकाला जाता है। सदियों कबल इंसान ने इसके ख़वास जान लिए थे और उसे उस वक्त के हुक्मा मुख्तलिफ बीमारियों के इलाज के लिए इस्तेमाल करते थे। रोगन बनफ़शा नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार के लिए बहुत ही मुफीद है। बुखार के लिए 1 ग्राम रोगन बनफ़शा गर्म पानी में मिलाकर पिलाना बुखार को दूर करता है। ये बंद ज़ुकाम के लिए अज़हद मुफीद है। कब्ज़ के लिए रोगन बनफ़शा चीनी के हमरा रात को सोते वक्त गर्म पानी के हमरा खाना मुफीद है। रोगन बनफ़शा मेदे और जिगर के अमराज में मुफीद है, जबकि ये नींद भी लाता है। दिमाग और सीने की खुश्की दूर करके तरी पैदा करता है। अरोमा थेरेपी में इसका सूंघना ब्लड प्रेशर में मुफीद है। नाज़रीन, खालिस और मयारी अशिया ख़रीदने के लिए www.chiltanpure.com पर तशरीफ़ लाएँ और मालूमाती वीडियोस तक बर वक्त रसाई के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, ये वीडियो आम मालूमात के लिए है, इस हवाले से अपने डॉक्टर से भी ज़रूर मशवरा लें।